हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल केडी इलेक्ट्रॉनिक्स। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास ये इंटेक्स का होम थिएटर है, ये आप देख सकते हैं। और इसमें जो प्रॉब्लम है, नो साउंड की प्रॉब्लम है। एक बार मैं इसे ऑन करके यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। आपको शायद साउंड आई होगी, एक बार बस ऐसे करता है, एक बार साउंड आती है, ग्राउल आती है, उसके बाद इसमें कोई साउंड नहीं है। मैं पेन ड्राइव लगा के से एक बार यहाँ पे प्ले भी कर देता हूँ, क्योंकि ये ओल्ड है तो इसमें ब्लूटूथ नहीं है। ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ से सॉन्ग जो है वो चल चुके हैं और वॉल्यूम वगैरह इसकी बिल्कुल फुल है। यहाँ से सब कुछ इसका फुल है, बट इसमें यहाँ पे कोई साउंड जो है वो नहीं है। तो फ्रेंड्स, इसे एक बार ओपन करते हैं, उसके बाद दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसे ओपन कर लिया है, ये आप देख सकते हो। ये हमारा ट्रांजिस्टर बेस है फ्रेंड्स, और ये डबल टावर है फ्रेंड्स। ये इसका सिंगल है, दूसरे इसका अलग रखा हुआ है। और इसमें जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं वो 718 और 688 इसमें ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। इनकी जगह पे हम 51, 98 और 1941 भी चला सकते हैं। और एक और आते हैं 10, 17 करके, वो भी इनकी जगह पे चल सकते हैं फ्रेंड्स। इसमें बस हमें ये देखना होगा कि कौन सा एनपीएन है और कौन सा पीएनपी है, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो फ्रेंड, ट्रांजिस्टर वगैरह तो फिलहाल इसका कोई जला हुआ यहाँ पे लग नहीं रहा है। ट्रांजिस्टर तो फिलहाल देखने में तो बिल्कुल ठीक लग रहे हैं, बट यहाँ से ये जो रेजिस्टेंस वगैरह है ये थोड़ी हमें अलग सी यहाँ पे लग रही है। ये आप देख सकते हो। मैं एक बार थोड़ा जूम करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, तो थोड़ा इन रेजिस्टेंसों में है, और एक ये यहाँ पे बीच में ये रेजिस्टेंस बिल्कुल ब्लैक जो हो रखी है। वैसे इस पर ग्लू वगैरह भी लगा हुआ है, बट ये रेजिस्टेंस भी थोड़ी डाउटफुल है। तो एक बार हम चेकिंग यहाँ पे कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसकी जो प्रॉब्लम है वो यहीं से है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे सॉन्ग प्ले हो चुका है, यहीं से ये बंद होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये किसी मैकेनिक ने सीरीज करके 2 रेजिस्टेंस यहाँ पे लगाई हुई है। ये इस साइड में जो लगी है वो शायद 100 ओम की है। इस पे ग्लू लगा हुआ है, पता भी नहीं लग रहा है कि ये रेजिस्टेंस है कौन सी। और इन रेजिस्टेंसों को अगर हम हिलाते हैं तो यहाँ से हमारी साउंड आती है। एक बार मैं इनको निकाल के इनकी वैल्यू चेक करूंगा, ये किस वैल्यू की है। ये हीट होती है, हीट होने के कारण जो ये सोल्डरिंग है वो लूज यहाँ पे हो गई है। एक बार मैं इनको निकाल के, ये दोनों पैर सीरीज करके यहाँ पे किसी ने लगाई है, उस पे शायद सेम रेजिस्टेंस नहीं होगी। इसमें एक रेजिस्टेंस तो सिंगल वाट में है और एक रेजिस्टेंस 2 वाट की है, जबकि वहां पे इधर हमारी लगी हुई है वो 3 वाट की रेजिस्टेंस इसमें लगी हुई है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसे हमने यहाँ से उतार लिया है। एक बार हम इनकी वैल्यू यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम रेजिस्टेंस चेक करते हैं, तो ये आप देख सकते हो, यहाँ पे लगभग 115 हमें शो कर रहा है। ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मतलब ये 100 ओम की ही रेजिस्टेंस है, क्योंकि इसमें जो कलर है वो ब्राउन, ब्लैक और ब्राउन है। यहाँ पे 100 ओम की रेजिस्टेंस चल जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे 100 ओम की रेजिस्टेंस लगा के उसके बाद हम चेक करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास, ये आप देख सकते हो, सेम रेजिस्टेंस जो है ये है। ये हमारे पास 100 ओम की 2 वाट की रेजिस्टेंस अवेलेबल है, बट 3 वाट में नहीं है। ये आप इसके ओम यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, 99.7 मतलब 100 ओम, क्योंकि इतनी एक्यूरेसी आ जाती है, इतना इसका टॉलरेंस आ जाता है।
अब हम इसमें एक बार ये रेजिस्टेंस लगा के इसे यहाँ पे प्ले करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो, यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस जो है वो लगा दी है। ये 100 ओम की रेजिस्टेंस है, इसमें बस यही प्रॉब्लम थी। और इसमें एक ब्लूटूथ नहीं है, ब्लूटूथ में आपको इसमें मैं लगा के दिखा दूंगा। तो इसमें यही प्रॉब्लम थी फ्रेंड्स, और ये हमारा ऑन हो चुका है। मैं से एक बार यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ से मैंने बटन ऑन कर दिया है। आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स इसे मैं यहाँ पे कस देता हूँ उल्टा, और इसमें फिर ब्लूटूथ हम लगाते हैं। तो फ्रेंड्स अब हमें ये ब्लूटूथ इसमें से निकालना है। ब्लूटूथ निकालने के लिए पहले हमें ये ऊपर से इसके कवर हटाना पड़ेगा, उसके बाद में इसके नीचे 4 स्क्रू है वो निकालना पड़ेगा। तो एक बार मैं ड्रायर की मदद से इसे थोड़ा हीट कर लूँगा ताकि कवर आसानी से हमारा उतर जाए, और फिर हम इसमें नया ब्लूटूथ लगाएंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो, यहाँ पे इसमें 4 स्क्रू है। हम इन्हें खोल के एक बार इसे यहाँ से निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये ब्लूटूथ हमने निकाल लिया है, ये आप देख सकते हो। इसमें एक इनपुट की है, एक आउटपुट की है, और एक हमारी 5 वोल्ट की एंटीने की वायर इसमें नीचे सोल्डिंग थी, वो हमने तोड़ दी है। और ये इसकी वायरिंग है, ये हमारी 5 वोल्ट की है, ये हमारी इनपुट की है, और ये आउटपुट की है। एंटीने की वायर इसमें ये वाली है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसकी जगह पे हम ये वाला वायर का ब्लूटूथ यहाँ पे लगाएंगे। एक बार मैं इसके कनेक्शन यहाँ पे करके उसके बाद दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जो इसके कनेक्शन है वो कर दिए। ये जैक मैंने अलग से एक लगाया है, क्योंकि इसमें ये जो इनपुट का जैक है वो नहीं आता ऑक्स वाला। ये मैंने जैक पहले वाले को उतार के इसी में लगा दिया है, और ये हमारा ऑन हो चुका है। अब एक बार हम इस पे सॉन्ग यहाँ पे प्ले कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये हमारा चल चुका है। इसका हम बटन और चेंज करेंगे। जो वॉल्यूम टोन है हमारा, वॉल्यूम टोन में भी दिक्कत है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर देना, ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सभी भाइयों को मिलता रहे। थैंक यू फॉर वाचिंग, धन्यवाद। और फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो, ये बिल्कुल कंप्लीट फिटिंग में आता है, क्योंकि जिस साइज़ में हमारा ये ब्लूटूथ है उसी साइज़ में हमारा ये ब्लूटूथ है। थैंक यू फॉर वाचिंग, धन्यवाद।